Cracking knuckles will cause arthritis. क्या आपको भी ये लगता है? then welcome to episode 1 of Breaking Myths. बेसिकली हमारे जॉइंट्स में होता है साइनोवियल और उसमें कभी कभार गैस बबल्स भी पॉजिटिव जाते हैं। तो जब भी हम क्रैक करते हैं ये फेस पे तो एक पॉपिंग साउंड प्रोड्यूस होती है और इसका आर्थराइटिस से कोई भी लेना देना नहीं है अभी। इट्स अ कंप्लीट मिथ। और आपको कौन सी हेल्थ मिथ्स पता है और उन पे यकीन करते हैं? मुझे कमेंट में जरूर बताएं और ऐसे कंटेंट के लिए फॉलो कर लें।